દ્વારકાને જામનગરમાં સતત ત્રણ દિવસથી મુશળધાર વરસાદને પગલે દ્વારકા જામનગર હાઈવે પાણીમાં ગરકાવ થઈ ગયો છે જેને પગલે કેટલાક વિસ્તારોમાં સુરક્ષા કારણોને ધ્યાનમાં રાખીને હાઈવે બંધ કરવામાં આવ્યો છે હાઈવે બંધ થવાની સાથે જ એનડીઆરએફની ટીમ પણ ખંભાળીયા અને રાવલ ગામ જઈ રહી હતી તે પણ વચ્ચે અટવાઈ હતી એનડીઆરએફની બટાલિયન રાવલ ગામ તૈનાત કરવામાં આવી છે પરંતુ हाईवे बंद हो जाने कारण टीम पर पहुंची नहीं थी शहर हाईवे पर पानी भराई जाने कारण दुर्घटना न बने ते माथे पुलिस तैनात करवामा आवियो जी वाहनों अने राहधारियों ने आगे जतका अटका अटकावे छे द्वारका जामनगर हाईवे बंद था प्रवाशियो सहित अनेक लोको हाईवे पर अधवच्छेज अटवाया छे और अभी पिछले 2 या 3 दिन से काफी भारी मात्रा में बारिश हुई है और जिसके चलते आज द्वारका प्रशासन ने हमारी टीम को खम्बालिया से होते हुए और रवल गांव में कुछ रेस्क्यू के लिए जाने के लिए निर्देशित किया है लेकिन रवल गांव तक पहुंचने के लिए हमारे को जामनगर पोरबंदर हाईवे से होकर के गुजरना है जो कि वाटर फलो के कारण रास्ता पूरी तरह से बंद है और गाड़ियों का मूवमेंट आगे पॉसिबल नहीं है अभी हमारी टीम सर जैसे ही वाटर फलो रोड के ऊपर कम हो जाएगा तो आगे बढ़ेगी सर अभी तीन दिन से द्वारका में आए थे आज द्वारका से हमारा वेरावल जाने का सोमना जाना था लेकिन सब ट्रेन कैंसल हो गए हमारे पास कोई चारा नहीं था फिर हम वहाँ से लेकिन बीच में परेशान हो गए हम लोग पुणे से आए हैं द्वारका आए थे घूमने के लिए तीन दिन से बारिश चालू इधर पूरा द्वारका पानी से भर गया हाँ, आज फिर हम लोग जा रहे है वापस तीन दिन के बाद ट्रेन से मगर ट्रेन भी पूरा बंद है और रास्ते में पूरा पुलिस लोगों ने बंद कर दिया है प्राइवेट गाड़ी करके हम लोग जा रहे हैं मगर वो नहीं छोड़ रहे आगे हम लोग